वर्तमान समय के भारत देश के हिंदू राज्य घोषित करने के लिए देश के कोने कोने से आवाज आ रही है। इसकी शुरुआत हिंदू हृदय सम्राट तथा शिवसेना संस्थापक स्वर्गीय बाला साहेब ठाकरे ने जोर शोर से उठाई थी। आज जब हमारे संवाददाता मिस्सी वालिया ने दिल्ली प्रदेश शिवसेना अध्यक्ष संदीप चौधरी राष्ट्र पर चर्चा की तो उन्होंने क्या कहा, पेश है खास रिपोर्ट। संचार न्यूज में आपका स्वागत है। मैं मिशी रिपोर्टर संचार न्यूज में आप सभी का स्वागत करती हूं। आज हम रोहिणी सेक्टर 16 में राज्य प्रमुख शिवसेना के जो संदीप जी हैं, श्री संदीप चौधरी जी, उनके ऑफिस में हैं। उनसे वार्तालाप करेंगे हिंदू राष्ट्र के लिए। और आज काफी सारी बातचीत होगी, जैसे अभी नई दिल्ली में भगदड़ मची, लोग हादसा हुआ और जो महाकुंभ में चल रहा है उसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। संदीप जी बताइए। जी नमस्कार। हमारे दर्शक जानना चाहते हैं हिंदू राष्ट्र के लिए आपका क्या संदेश है, क्या आपका महत्व है उसमें? हिंदू राष्ट्र तो होना ही चाहिए और हिंदू राष्ट्र तो है ही हमारा देश, केवल घोषणा होनी बाकी है। जहाँ 100 करोड़ से ज्यादा हिंदू रहते हैं तो हिंदू राष्ट्र तो है ही। तो बाकी आशा करते हैं कि जिस प्रकार धारा 370 को हटाया गया, जिस प्रकार राम मंदिर का निर्माण सरकार ने किया, एक अच्छी सरकार आई है माननीय मोदी जी के नेतृत्व में, तो उम्मीद करते हैं श्रद्धेय बाला साहब ठाकरे जी का, हिंदू हृदय सम्राट श्रद्धेय बाला साहब ठाकरे जी का जो सपना हिंदू राष्ट्र का था वो भी पूरा होगा जल्दी। उनका सपना जैसे अभी पूरा हुआ है अयोध्या का राम मंदिर का, तो उसका क्या कहना है उसके बारे में? बिल्कुल। और जब ढांचा तोड़ा गया था उस समय उन्होंने जिम्मेवारी ली थी कि अगर मेरे शिव सैनिकों ने ये काम किया है तो मुझे उन पर गर्व है। बिल्कुल बेबाक तरीके से उन्होंने इस जिम्मेवारी को लिया था कि मेरे शिव सैनिकों ने ये किया है तो मुझे उन पर गर्व है। और महाकुंभ जो अभी चल रहा है, इतना पवित्र, जो लोग इतने स्नान करने जा रहे हैं और इतनी वहां पे भी भगदड़ मची हुई थी, मोदी जी गए थे, उन्होंने स्नान किया था, तो उसके बारे में आप क्या क्या कहना चाहते हैं? ठीक है, जो वीआईपी व्यवस्था तो अच्छी है वहां पर और लोगों की व्यवस्था भी अच्छी है, लेकिन कुछ खामियां हैं, उस चीज को सुधार लेना चाहिए। जो भी वहाँ की मैनेजमेंट कमेटी है, वैसे तो योगी जी ने बहुत अच्छे प्रबंध कर रखे हैं, लेकिन जो ये रेलवे स्टेशन पे घटना हुई, दिल्ली में हुई, पहले वहाँ प्रयागराज में भी, तो आज जो दिल्ली की घटना का मैं बड़ा दुख है हमें, बिल्कुल मन से दुख हो रहा है बहुत कि इस तरह की भगदड़ नहीं होनी चाहिए थी। वो भगदड़ किस वजह से हुई, उसके कारण उसकी जांच कमेटी बैठनी चाहिए और एक्शन होना चाहिए वहाँ पे जिसकी भी कमी थी। और क्योंकि एक बार जैसा कि हमने न्यूज में देखा कि प्लेटफॉर्म पे, जिस प्लेटफॉर्म पे आनी थी गाड़ी वहां पर नहीं आई और एकदम से दूसरे प्लेटफॉर्म की घोषणा की, तो बिल्कुल रेलवे की जिम्मेवारी बनती है। तो संदीप जी से बातचीत करके ये पता चला है कि वहां पे जो महाकुंभ चल रहा है वहां पे भी कुछ सुधार होना चाहिए। और मोदी जी ने जप किया, ताप किया, स्नान की डुबकी लगाई वहां पे। तो और ये दिल्ली का भी जो प्रशासन है, मैं उनसे भी दरख्वास्त करूंगी कि संदीप जी की बात पर गौर किया जाए और उसको सही एक सुधार किया जाए उस पर। धन्यवाद। बने रहिए संचार न्यूज के साथ और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ जुड़े रहें संचार न्यूज के साथ, सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।